તે સુરત ક્રાઈમ બ્રાન્ચ સુરત એસઓજી અને સ્થાનિક પોલીસ સાથે મળી 119 જેટલા સુરતમાં ગેરકાયદેસર રહેતા બંગલાદશીઓનો જટપી પાડિયાતા અને તેઓને હાલ રાંદેર રાનનગર ખાતે આવેલા ભિક્ષુક ગુરુ માર રાખમ આવ્યા છે તો જળપેલા ગેરકાયદેસર સુરતમાં રહેતા બંગલાદશીઓ અંગે જોઈન્ટ પોલીસ કમિશનર રાગવેન્દ્ર વસ દ્વારા વધુ માહિતી આપવામાં આવી હતી इसके लिए आ, अभी हाल में डेवलप किए गए हैं एफआईपी मॉड्यूलस जिसमें कि हम इनका जो बायोमेट्रिक्स लेते हैं ऐसी कोशिश की जा रही है पूरी कि उन बायोमेट्रिक्स को हम लोग बाकी एजेंसी के साथ शेयर करें ताकि इनके दोबारा से कायदे से डॉक्यूमेंट्स ना बन पाएँ तो देखिए इलाका तो इलीगल नहीं हो सकता क्योंकि इलाका पूरा इंडिया के अलग अलग, अलग पार्ट्स हैं सूरत शहर के पार्ट्स हैं लेकिन घर शायद अगर एक एक का हम लोग घर देखें जाएं तो उसमें से कुछ इंक्रोचमेंट वाले घर तो होंगे ही पर वो बाद के लिए कार्रवाई है फिलहाल हमने एक लोगों को रोक कर रखा है और उनके ऊपर इलीगल तरीके से जो इंडिया में आए हैं उसके ऊपर कार्रवाई हो रही है सर कुछ पता चला है? आ, कोई एक मास्टरमाइंड इसमें बताना मुश्किल होगा क्योंकि सब लोग मैंने जैसा मैंने बताया अभी अलग अलग समय पे अलग अलग तरीके से आए होंगे अवैध प्रवृत्ति में जुड़े हुए अवैध में अभी इमिडिएटली तो जो पकड़े जाते हैं उनके ऊपर अलग तरह की कार्रवाई होती है क्योंकि वो फिर कोर्ट के अधीन होते हैं सूरत मे पुलिस द्वारा गैरकायदे वसवाट करता बांग्लादेशियों सामने बांग्लादेशियों फफटाट व्यापी जवाब पमियों